फिर से आप लोग का स्वागत है नए वीडियो में। यह है मेरे पास देखिए KTM ड्यूक 250 सीसी बाइक है और बाइक से फ्रंट डिस्क से काफी साउंड आ रहा है। बाइक का कहीं ना कहीं फ्रंट डिस्क का पाइप जो घिस गया, तो अब इस बाइक का हम फ्रंट से डिस्क पाइप को रिप्लेस करेंगे। बट डिस्क पाइप कैसे रिप्लेस किया जाएगा, फ्रंट का जो डिस्क है उसको कैसे रिप्लेस किया जाए, उसका पार्ट नंबर क्या है, प्राइस क्या है, डीपली इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बनिए। उससे पहले बात करें तो यहाँ पे देखिए बाइक में आपको टोटल 4 पिस्टन देखने को मिलेगा। जो फ्रंट डिस्क कैलिपर के अंदर टोटल 4 पिस्टन लगा हुआ है। तो इस पिस्टन को कैसे दबाना है, डिस्क पैड कैसे रिप्लेस करना है, इसको ओपन कैसे करना है, डीपली स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आपको 12 mm का गोटी रिंच लेकर के आपको दोनों का दोनों बोल्ट को आपको इजी वे में ओपन कर लेना है। यहाँ से उसके जस्ट बाद इसको ढीला कर लेना है, ओपन नहीं करना है। उसके जस्ट बाद पीछे वाले इस लॉक को आपको ओपन कर लेना है। लॉक हमारा ओपन हो गया। स्टार एल की होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि डिस्क के अंदर जो मेन जो एक नट लगा है इसके अंदर स्टार एल की बोल्ट है। तो स्टार एल की आपके पास रहेगा, उसके बाद ही बोल्ट को हम ओपन कर पाएंगे। अभी बोल्ट को फुल ओपन नहीं करना है, लेकिन ढीला कर लेना है। लगे हुए में इजी वे में ये ढीला हो जाएगा। देखिए दोनों बोल्ट को आपको ओपन कर लेना है। दोनों बोल्ट हमारा ओपन हो गया। अब देखिए ये रहा हमारा बाइक का डिस्क कैलिपर असेंबल, जो कि आ गया खुल के बाहर। और डिस्क पैड देखिए बिल्कुल घिस गया, इसके अंदर बिल्कुल भी मेटल नहीं है। कहीं ना कहीं डिस्क पैड बॉडी से टच कर रहा था। तो अभी सबसे पहले क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर लेकर के डिस्क पैड बाहर नहीं निकालना है, इसको आहिस्ते से इस तरह से दबाना है। देखिए इसको दबाएंगे तो इजी वे में क्या होगा, दोनों का दोनों पिस्टन ऑटोमेटिकली अंदर चला जाएगा। डिस्क पंप जो है टोटल 4 पिस्टन आ जाता है, 2 लेफ्ट में 2 राइट में। देखिए दोनों का दोनों अंदर चला गया। अब आपको क्या करना है, ये जो स्टार एल की बोल्ट है इस बोल्ट को आपको ओपन करना है। बोल्ट ओपन किए और ये इसका रहा डिस्क पत्ती, जो कि आ गया खुल के बाहर। अब इसको सेटिंग करना कैसे करना है वो भी आपको इसी वीडियो के अंदर बतलाएंगे। बट पिस्टन दोनों का दोनों हम अंदर दबा लिए हैं। अब ये एरो वाला निशान है, इसको रखना है ऊपर की तरफ, इस फेस में सेटिंग हो। देखिए कुछ इस तरह से इसको सेटिंग करना। हमारा पुराना वाला डिस्क पैड, जो कि देखिए डिस्क पैड का क्या कंडीशन आ गया। इसके ऊपर वाला जो भी मेटल था घिस गया, लोहा से टच कर रहा था। अगर इस पे हम ज्यादा दिन चलाते हुए आप बाइक को ड्राइव करते फिर डिस्क प्लेट घिस भी सकता था। कभी भी आपको फ्रंट या रियर से डिस्क से साउंड आ रहे थे, तुरंत आप किसी अच्छे मैकेनिक से संपर्क कीजिए और बाइक का डिस्क पैड जल्द से जल्द रिप्लेस कीजिए। अगर आपके बाइक में नॉर्मल ड्रम ब्रेक है, ब्रेक पैडल नीचे जा रहा है, तो उस टाइम ब्रेक शू को चेकअप करवाइए। कुछ ऐसा ही हुआ था, देखिए डिस्क पैड घिस गया है। और ये हमारे पास KTM बाइक का जेन्युइन डिस्क पैड है, जिसका प्राइस है 420 रुपया। ये इसका पार्ट नंबर हो गया, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बट दोनों डिस्क पैड में आप डिफरेंट यहाँ पे देख लीजिए। दोनों डिस्क पैड में आप यहाँ पे डीपली देख लीजिए कितना ज़्यादा का डिफरेंट है। इसका देखिए मेटल घिस गया, बट इसके ऊपर मेटल अभी परफेक्ट सही है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक डिस्क पैड को आपको कुछ इस तरह से सेटिंग करना है। एक डिस्क पैड डाल दिए और दूसरे वाले डिस्क पैड को यहाँ पर डालना है। देखिए ज़्यादा कुछ है नहीं, बट आपको सेटिंग करने का तरीका होना चाहिए। देखिए दोनों डिस्क पर डाल दिए। अब जस्ट उसके बाद पत्ती को डालना है। यहाँ पे तो मेन है पत्ती सेटिंग करना। पत्ती के अंदर गड्ढा है, गड्ढा वाला रहेगा एल की बोल्ट के पॉइंट के बीचों बीच। कुछ इस तरह से देखिए इजी वे में आ गया हमारा। यहाँ पे डिस्क पैड को हम कुछ इस तरह सेटिंग किया है। पहले दोनों डिस्क पैड डाले, उसके जस्ट बाद पत्ती को डाला। पत्ती के बीच में आप देखिए गड्ढा है, गड्ढा वाले जो मेन जो डिस्क बोल्ट का नट है, इस नट को बीचों बीच आ गया। अब आपको ये है मैं स्टार एल की रिंच लेकर के इसको फुल टाइट कर देना है डिस्क को सेटिंग। देखिए सभी बोल्ट को टाइट कर लिए, 5 mm की बोल्ट टाइट कर दिए। अब एक आ जाता है बिल्कुल छोटा सा लॉक। इस लॉक को आपको यहाँ पे सेटिंग करना है। इसके अंदर हॉल नहीं है, नॉर्मल एक डीपली गड्ढा दिया जिसके अंदर इजी वे में लॉक सेट हो जाएगा। डिस्क का काम कंप्लीट। आप चाहे तो यहाँ से एयर भी बाहर निकाल सकते हैं। जस्ट इसके अंदर में एक एयर बोल्ट है। उससे पहले आपको क्या करना है, फ्रंट डिस्क को इसको दबा के इसका पंप को टाइट कर। देखिए डिस्क लीवर हमारा परफेक्ट टाइट हो गया। अब चाहे तो आप एयर भी बाहर निकाल सकते हैं, बट अभी एयर बाहर निकालने की कोई भी ऐसा आवश्यकता नहीं है। उसके जस्ट बाद आपको इसके अंदर डिस्क ऑयल को चेकअप कर लेना। चाहे डिस्क के अंदर ऑयल कम गया तो ऑयल डाल देना है, बट इसके अंदर ऑयल वेल अभी परफेक्ट सही है। तो नॉर्मल आप इजी वे में इस तरह से 250 सीसी बाइक आप इजी वे में फ्रंट डिस्क पैड चेंज कर सकते हैं। वो भी इसी तरह से और भी नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर बाइक के रिलेटिव आपको कोई ट्रेड इंक्वायरी है या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारा वर्कशॉप बिहार के मधुबनी जिला में खजौली प्रखंड में है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वर्कशॉप का लिंक मिल जाएगा।